अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। हाजिर हैं हम आज अपनी एक न्यू इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ। आज की वीडियो में जो सवाल है वो सदियों से लोगों की दिलचस्पी का बायस रहा है और आज भी इस पर बहस जारी है। टिटीरी एक ऐसा परिंदा है जो आमतौर पर ज़मीन पर ही रहता है और वहीं अपने अंडे देता है। पुरानी रिवायत में ये माना जाता था कि अगर टिटीरी दरख्त पर रहने लगे तो शायद ज़लज़ला आने वाला हो। दिलचस्प बात यह है कि कुछ जानवर ज़लज़ले से पहले गैर मामूली रवैया ज़रूर दिखाते देखे गए हैं, लेकिन साइंस अब तक ये साबित नहीं कर सकी कि कोई भी जानवर ज़लज़ले की दुरुस्त पेशगोई कर सकता है या नहीं। यानी टिटीरी और ज़लज़ले का ताल्लुक एक कदीम लोक अकीदा है, साबित शुदा साइंसी हकीकत नहीं। आपके इलाके में भी ऐसी कोई रिवायत या दिलचस्प अकीदा मशहूर है तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा।